गाइस एक ऐसा लड़का जो अपने मुंह से फ्री फायर के गन्स की आवाज निकालता है। हाँ बिल्कुल आपने सही सुना, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। ये लड़का सही में अपने मुंह से गन्स की आवाज निकालता है, जैसे कि ग्रेनेड लॉन्चर, रैम्पीफाई और डेजर्ट ईगल। इस बंदे के बारे में जानने से पहले गाइस मैं आपको बता दूं, हम लोग 2 मिलियन के काफी ज्यादा करीब है। तो प्लीज भाई लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ज्यादा कीमती है। गाइस ये बंदा कौन है इसके बारे में तो मुझे नहीं पता, लेकिन इसका बैकग्राउंड में क्लिप आप लोग देख सकते हो।